Hi friends. So as you all must be knowing that CAT 2018 notification is already out. So I have made this video to cover all the important aspects of CAT 2018, like the important dates, the overall process of the exam and the eligibility criteria, the pattern of the paper and the syllabus. So starting with my introduction, my name is Arjun and I have completed my B.Tech from VIT University, which is located in Vellore. You must be knowing that. And I'm currently pursuing MBA from one of the newest IIMs. And moving on to my CAT 27 percentile, it was 95.7 percentile. SNAP mein I got 97 percentile and in NMAT I got 99 percentile. So the important dates, CAT 2018 ka registration to August 8th se chalu ho gaya tha, ye aap sabko pata hi hoga. Iski last date hai 19th of September. And I would advise jisne bhi abhi tak form nahi bhara hai, please jaldi se jaldi ise complete kar lijiye, kyunki last moment pe kuch bhi issues ho sakte hain. Koi technical issues ho jayega ya kuch bhi ho jayega to aap log panic kar jayenge. Isliye abhi jitna jaldi ho sakta hai form ko bhar ke complete kar dijiye. And form ka price aap logon ko pata hi hoga, it's 100 rupees bada diya gaya hai. Last year it was 1800, this time it's 1900. And admit card 24th October ko release ho jayega. Aur jab bhi admit card release ho, not only for CAT, kisi bhi exam ka admit card release ho, to use jaldi se jaldi download kar lijiye, so that agar usme koi bhi error ho to aap rectify karwa sake usse baad time, matlab timely basis pe. So and then comes the D-Day, which is CAT exam date, which is on 25th November, which is fixed. It is fixed on the last Sunday of November every year. And the result date would be around second week of January 2019. So moving on to the eligibility criteria. Eligibility criteria is almost the same as last year. इनमें आपके पास तीनों में से एक आप कंडीशन फुलफिल करने चाहिए हो तभी आप कैट दे सकते हो. या तो आपके पास बैचलर्स की डिग्री हो, या तो फिर आपके पास कोई प्रोफेशनल डिग्री हो विद मिनिमम मार्क्स, या तो फिर आपके पास कोई भी बैचलर्स डिग्री हो, मतलब आप या तो फाइनल ईयर में होने चाहिए किसी भी बैचलर डिग्री के, और आपकी रिक्वायर्ड परसेंटेज भी मीट करनी चाहिए क्राइटेरिया, विच इज 50% फॉर जनरल एंड 45% फॉर एससी एंड पीडब्ल्यूडी. द प्रोसेस, सो इट्स द ओवरऑल प्रोसेस ऑफ द कैट एग्जाम. फर्स्ट यू विल हैव टू रजिस्टर फॉर कैट एग्जाम एंड फॉर दैट लास्ट डेट वुड बी 19th ऑफ सेप्टेम्बर. सो प्लीज फिल द फॉर्म्स इफ यू हैवंट फिल्ड इट येट. And then download the admit card as soon as possible, means as soon as it comes, please download it and check it if it's fine. Then comes the D-Day. Is din aapko achche se achha perform karna hai. It's on 25th November, you all must be knowing by now. And then it's important aspect of your further preparation. So jaise hi aapka CAT ka exam ho jaye, तो बहुत सारे कोचिंग सेंटर्स अपने अपने परसेंटाइल प्रेडिक्टर्स डाल देते हैं. सो बिफोर मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट एग्जाम्स और बिफोर स्टार्टिंग योर प्रिपरेशन फॉर जीडीपीआई, प्लीज़ एक बार ये चीज़ देखिए. बहुत लोग मना करते हैं कि रिजल्ट को छोड़ो और आगे की तैयारी चालू करो, बट ऐसा नहीं है. प्लीज़ आप एक बार परसेंटाइल प्रेडिक्टर्स में अपना रॉ स्कोर डाल के अपनी परसेंटाइल चेक कीजिए. अगर आपको लगता है कि यू आर गेटिंग अ गुड स्कोर, देन फ्रॉम दैट डे ऑनवर्ड्स कैट होते ही आप अपना थोड़ा थोड़ा जीडीपीआई का प्रिपरेशन चालू कर दीजिए. और वो कैसे करना है, आप रोज़ न्यूज़पेपर पढ़ते रहिए, न्यूज़पेपर में कोई भी आर्टिकल पढ़िए और उसकी समरी आप अपने भैया को या अपने पापा को या किसी को भी सुनाइए, सो दैट आपके स्पीकिंग स्किल्स भी अच्छे इम्प्रूव हो और साथ ही साथ आप एकदम अप टू डेट भी रहे विद वॉट एवर इज हैपनिंग इन योर सराउंडिंग. सो डू दैट. और अगर आपको लगता है कि आपका स्कोर काफ़ी ख़राब आ रहा है, तो जस्ट फॉरगेट अबाउट कैट एंड जस्ट फोकस ऑन अदर एग्जाम्स लाइक आई एफ टी, स्नैप एंड सेट.
or MSCET or CMAT or TIS, means whatever you will get. Then comes the CAT result, which will be on 8th Jan. So ye aap check kar lijiyega. And uske baad aati hai IIMs ki shortlist. So IIMs ki shortlist ya to aap khud ko check karni padegi unke website pe, ya fir ho sakta hai wo aapko khud hi mail kar de. Waise mostly IIMs ka khud se mail aa jata hai, but in case nahi aata hai to aapko pata to chal hi jayega ki shortlist aa gayi hai. You can go to the respective IIM website and you can check it over there. Then comes the crucial aspect, most crucial aspect of the selection procedure, which is GD, VET, PI. So isme aapko bahut hi acche se prepare karna padega, because CAT ka score is like 40-50% of your selection criteria. Uske baad jo hai weightage pura jata hai VET, GD aur and PI process ko. So uske liye aapko bahut acche se prepare karna hai. And then finally aapke paas after all these process final admission offer aayega on the basis of the merit list. So coming on to the paper pattern, so jaisa ki last year tha bilkul same to same, is baar bhi 180 marks ka paper hai. And along with that, sorry for the distraction, along with that wahi 100 questions honge VARC mein, 34 questions, TILR mein 32 and quants mein 34. And around 30% aapke paas theta questions honge jinme koi negative marking nahi hogi, aapko type karna hoga answer. And around 70% means around 70 questions will be MCQs jisme penalty hogi 1/3 marks ki. And then the sectional cutoff, इसका आप बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखिएगा. सेक्शनल कट ऑफ अच्छे अच्छों को लेकर डूब जाती है कई बार, कि आपने ओवरऑल स्कोर आपका 95, 98, 99 आ गया और किसी एक में आपका 80% से नीचे रह गया, तो आपको हार्डली किसी बेबी आई एम से कॉल आएगा तो आएगा, अदरवाइज किसी और पुराने आई एम या इवन जी रायपुर उदयपुर किसी से कॉल नहीं आएगा. सो प्लीज़ इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कीप दैट इन माइंड. आपको सबकी सेक्शनल कट ऑफ क्लियर करनी है, विच इज अराउंड 70-90, बट आप 70-90 मत मानिए इसे, इट इज अराउंड 80+. इनफैक्ट आप 85+ स्कोर करने की कोशिश कीजिए इन ईच ऑफ द सेक्शंस. सो अपार्ट फ्रॉम कैट स्कोर, वॉट आई एम लुक फॉर, दिस इज गुड अकेडमिक प्रोफाइल. आपके 10-12 के मार्क्स, आपके ग्रेजुएशन के मार्क्स कंसिडर करते हैं वो लोग while shortlisting candidates. Then comes the diversity. Diversity is female or male. Females को extra points मिलते हैं. And diversity on the basis of academic background, which is like non-engineers को 5 points या 2 points कुछ extra मिलते हैं diversity के points, और engineers को इसमें थोड़ा सा घाटा है. And third is work ex. Mostly IIMs, in fact all the IIMs contain means put some weightage for work ex as well. So what's the syllabus? Syllabus, major syllabus, वैसे अगर अपन डिटेल में जाए तो इसका सिलेबस थोड़ा सा ज़्यादा है, बट हाँ इन अगर अपन ब्रॉड व्यू देखें तो वी ए आर सी में आर सी आते हैं जिसके अराउंड 24 क्वेश्चन आते हैं आउट ऑफ 34. सो मेजर पोर्शन तो आपका आर सी ही होते हैं वी ए आर सी के पेपर में, बाकी ग्रामर, वर्बल रीजनिंग एंड क्रिटिकल रीजनिंग. वर्बल रीजनिंग में अपने पैरा जंबल्स आ जाते हैं, इसके अंदर हमारे पैरा कंप्लीशन, पैरा समरी आ जाता है क्रिटिकल रीजनिंग में, तो ये सब वी आर सी का पार्ट है. डी आई एल आर में हमें ग्राफ्स आते हैं, अलग अलग टाइप के चार्ट्स आते हैं, टेबल्स आती है. एल आर के अंदर ये गेम्स एंड टूर्नामेंट्स आ जाते हैं, क्यूब बेस्ड प्रॉब्लम आ जाती है, क्वांट बेस्ड डी आई एल आर पजल्स, ये आजकल बहुत ज़्यादा कैट में पूछा जाता है. रीजनिंग बेस्ड जो एल आर पजल्स होते हैं, नॉट रीजनिंग सॉरी, क्वांट बेस्ड एल आर पजल्स, ऑर्डर एंड रैंकिंग, बाइनरी लॉजिक, मैट्रिक्स एंड ग्रिड बेस्ड अरेंजमेंट, लीनियर सर्कुलर अरेंजमेंट, दिस ऑल आर इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स. सो ये मेजरली आपका डी आई एल आर का सिलेबस हो गया. क्वांट्स में
क्वांट्स में जो मेजर मेजर टॉपिक्स हैं जिनके अंदर सब टॉपिक्स भी हैं काफ़ी सारे, बट हाँ मेजर टॉपिक्स आपके नंबर सिस्टम हो गया, एलजेब्रा हो गया, अर्थमेटिक हो गया, ज्योमेट्री हो गया एंड मॉडर्न मैथ्स हो गया। ये पांच टॉपिक्स आपके सवाल पूछे जाते हैं कैट के अंदर। सो ये ऑफिशियल कैट 2018 का जो स्नैपशॉट जो आपको इस वेबसाइट पे भी मिल जाएगा, ये मैंने यहाँ पे डाल दिया है। दीज आर ऑल द आईआईएम्स व्हिच यू विल बी फाइटिंग फॉर। सो थैंक यू सो मच। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज डू लाइक शेयर एंड कमेंट ऑन दिस वीडियो। हाँ डू लाइक एंड शेयर दिस वीडियो, एंड इन केस आपको कोई भी और क्वेरी है रिगार्डिंग कैट और इवन एनी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम, MBA कॉम्पिटिटिव एग्जाम, तो आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं। प्लीज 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 डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब कैटोमेनिया। आप सब्सक्राइब करेंगे, आप लाइक करेंगे, आप शेयर करेंगे, तो इससे मुझे और मोटिवेशन मिलेगा टू हेल्प यू आउट। आई एम में रहते रहते भी आई एम मेकिंग वीडियोज फॉर यू गाइज, सो दैट आपको अगर कोई भी इशू हो तो आई कुड हेल्प यू आउट। बट प्लीज डू सब्सक्राइब, इट इज जस्ट फॉर मोटिवेशन। सो थैंक यू सो मच गाइज, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।